Hello guys, welcome to Edunier and welcome to another session where we will discuss the entire notification of the SBI Junior Associate, which is the customer sales and support. And we will discuss what are the important dates that we should remember and what are the important things and the relevant things which we should understand in the entire notification that has been released by SBI. So we are not going to read the entire notification. However, we will look at some of the important points that is worth remembering for us. Okay? And also we will look at the official salary of a clerk. I have come up with a salary structure from one of my students who was a 2017 joinee through IBPS clerk, and I will show his salary over here, his salary slip over here, so that you get a detailed understanding of the components that are involved in your salary and actually what is the gross and net salary that you will be receiving in hand after you join the job. Right? Okay, so without a delay, let us begin with the session. Okay, so first of all, let us try to understand what are the important dates. Now, this notification has been released by the great SBI and it is for the junior associate. The registration time frame is 12th of April, which was a Friday for you. And it is going to end on 3rd of May, which is again a Friday for you. Okay? So within this, you can fill up your forms. Now, I would suggest every one of you to fill up the form by 15th of April so that you can kickstart your preparation as early as possible. So make sure you are completely done with the form filling part and the payment part, but by 15th of April, right? Okay, so let us move to the dates. The prelim examination will be conducted tentatively in the month of June. So tentatively, it will be held till the month of June, probably in the first week, second week, or third week, or fourth week. And the mains examination will be conducted on 10th of August. So mains examination is going to be held on 10th of August, right? So you have, today is 13th April. So lagbhag, you have around 4 months of prep for your mains examination. Okay? I think it's a great time, great opportunity. बहुत समय हम लोग के पास पढ़ने के लिए अगर हम लोग सही से पढ़ते हैं और काफी लगन से पढ़ते हैं काफी डेडिकेशन से पढ़ते हैं और अच्छे स्ट्रेटेजी लेके पढ़ते हैं तो आई थिंक 4 months इज गुड इनफ टू क्रैक दिस एग्जामिनेशन हैंडसमली ओके लेट अस मूव टू द नेक्स्ट इंफॉर्मेशन नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन व्हिच इज गिवन आउट हियर इन बोल्ड इज देयर इज नो प्रोविजन फॉर इंटर सर्कल ट्रांसफर or interstate transfer for junior associates to be recruited. Now, I will tell you something about this in a couple of minutes. Before that, before explaining this, I'll move on to the vacancies part. Now, vacancies mein kya diya hua hai, thoda dekh lete, acche se samajh lete ki vacancies ka ye jo table diya hua hai, iska kya funda hai. Now, agar aap Ahmedabad circle se belong karte hain, तो कौन से स्टेट ये अहमदाबाद सर्कल कवर करता है एक कवर करेगा आपका गुजरात दूसरा दादर नगर एंड हवेली तीसरा दमन दीव तो ये तीनों जो स्टेट्स हैं ये अहमदाबाद सर्कल में आता है ठीक है तो गुजरात के लिए आपको गुजराती आना जरूरी है दादरा एंड नगर हवेली के लिए आपको गुजराती आना जरूरी है सिमिलरली दमन एंड दीव आई होप समझ में आ गया होगा आपको नेक्स्ट अगर आप लेट्स से बंगाल से बिलोंग करते हैं अगर बंगाल से बिलोंग करते हैं तो क्या क्या बंगाल सर्कल से बिलोंग करते हैं तो कौन सा स्टेट उसके अंडर पे आ जाएगा वेस्ट बंगाल आ जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स आ जाएगा एंड सिक्किम आ जाएगा तो वेस्ट बंगाल के लिए आपको बंगाली आना जरूरी है या फिर नेपाली आना जरूरी है ठीक है क्योंकि बंगाल का नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ नॉर्थ बंगाल जो है
नॉर्थ बंगाल जो है उसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स भी है जिनको नेपाली आता है, राइट? सो आइदर यू मस्ट नो बंगाली और यू मस्ट नो नेपाली. फॉर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स यू मस्ट नो आइदर हिंदी और इंग्लिश. फॉर सिक्किम यू मस्ट नो आइदर नेपाली और इंग्लिश. सो यू हैव द रिलैक्सेशन बिटवीन टू लैंग्वेजेस, क्योंकि आपको एंड में जाके अगर आप सिलेक्शन हो जाता है तो एंड में जाके आपको एलपीडी देना पड़ेगा. एलपीडी क्या है? लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट. ये लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्या है? अगर आप वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं आपको बंगाली में या फिर नेपाली में एक रीड राइट एंड स्पीक का टेस्ट देना पड़ेगा. ये जो रीड है और स्पीक है ये एक साथ हो जाता है और राइट है ये अलग से टेस्ट लिया जाता है. तो मतलब देयरफॉर देयर विल बी टू टेस्ट. नंबर वन इज द रीड एंड स्पीक टेस्ट एंड नंबर टू इज द राइटिंग टेस्ट. रीड एंड स्पीक का टेस्ट कैसे होता है? आप लोग को एक न्यूज़पेपर दिया जाएगा जिस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जब आप सिलेक्शन मिल जाओगे आपका और सब कुछ हो जाएगा. जो जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है, मतलब जिस दिन आपका सब यू नो कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स लेने वाला है वो लोग, फिर आपका ग्रेजुएशन मार्कशीट लेने वाला है, फिर अगर आप कहीं पर जॉब किए हैं तो उसका सर्टिफिकेट लेने वाला है, रिलीजिंग लेटर लेने वाला है. सो दैट इज द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस. सो ऑन दैट डीवी डे, ऑन दैट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डे, दे विल कंडक्ट दिस एलपीटी और दे मे कंडक्टेड एट अ लेटर टाइम. नॉर्मली इट इज कंडक्टेड ऑन द डीवी डे ओनली. सो देर विल बी टू टेस्ट अंडर लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, विच इज नंबर वन द रीड एंड द स्पीकिंग टेस्ट एंड द नंबर टू इज द राइटिंग टेस्ट. नाउ रीडिंग एंड स्पीकिंग कैसे करते हैं? वो लोग उस दिन का एक न्यूज़पेपर दिया जाएगा आपको और न्यूज़पेपर आपको पढ़ना है, पढ़ के उसको बताना है सबके सामने, ठीक है? सो यही है आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट. राइटिंग क्या है? उसी न्यूज़पेपर से आपको डिक्टेशन दिया जाएगा और आपको एक A4 पेपर शीट में उसको लिखना है, A4 साइज पेपर में लिखना है आपको. सो यही दो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी का टेस्ट है. अच्छा, नाउ कमिंग बैक टू द थिंग व्हिच आई वाज गोइंग टू टेल यू, देयर इज नो प्रोविजन फॉर इंटर सर्कल ट्रांसफर और इंटर स्टेट ट्रांसफर फॉर जूनियर एसोसिएट्स. नाउ इंटर सर्कल ट्रांसफर मतलब ध्यान से समझिएगा, बिकॉज दिस इज रियली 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 इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइज बिफोर यू फिल अप द SBI JA form. इंटर सर्कल ट्रांसफर का मतलब क्या है? इंटर सर्कल ट्रांसफर का मतलब यह है, लेट्स से मैं बैंगलोर से बिलोंग करता हूँ, मेरा नाम है शायन और मैं बैंगलोर से बिलोंग करता हूँ, और मैं जो अपना फॉर्म है वो मैं अहमदाबाद सर्कल से फिलअप किया मैंने, ठीक है? और लेट्स से उल्टा भी पकड़ सकते हैं, मेरा नाम शायन है और मेरा नेटिव स्टेट है अहमदाबाद, ठीक है? और अहमदाबाद में कितना सीट है? अहमदाबाद में मेरा 164, 6 और 5, तो मतलब 175 सीट है अहमदाबाद सर्कल में. और मैं लेट्स से गुजरात से बिलोंग करता हूँ जिसमें मेरा 164 सीट है, ठीक है? नाउ आई बिलोंग फ्रॉम अहमदाबाद बट लुकिंग एट द वैकेंसीज in Bangalore, which is 200, which is greater than 164, I am tempted to fill up the form from Bangalore. क्योंकि सीट ज्यादा है, मेरा चांसेस भी ज्यादा होने वाला है, ये मेरे को लग रहा है, ठीक है? तो इसी कारण मेरे को, और मैंने क्या किया, मैंने बैंगलोर से फॉर्म फिलअप किया, बैंगलोर से मैंने फॉर्म फिलअप किया, राइट? नाउ द assumption इज दैट यू नो बोथ गुजराती एंड कन्नड. This is just an assumption that I've taken. Okay? It is just an assumption. So understand this. This the importance of this line or the under explanation of this line is something like this. So I belong from Ahmedabad circle and I filled up the form from Gujarat. So which means that I know Gujarati, right? Now, what I did is that looking at the vacancies in Bangalore, I'm tempted to फिल अप द फॉर्म फ्रॉम बैंगलोर, क्योंकि सीट ज्यादा है उसमें, ठीक है? 200 सीट है और गुजरात में मेरे सिर्फ 164 सीट है, तो मैंने बैंगलोर से फॉर्म फिलअप कर दिया.
और मेरे को कन्नड़ भी आता है, ठीक है। तो अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो तो आपका पोस्टिंग जो होने वाला है, आपका जो पोस्टिंग होने वाला है वो बैंगलोर में ही होगा, वो बैंगलोर में ही पोस्टिंग होगा आपका। अगर आप चाहते हो कि मैं घर वापस जाना चाहता हूं जो कि अहमदाबाद होगा, वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये इंटर सर्कल ट्रांसफर अलाउ नहीं करेगा। सिमिलरली इंटर स्टेट ट्रांसफर भी अलाउ नहीं करेगा। लेट्स से आप, मैं पकड़ लेता हूं कोई भी एग्जांपल, लेट्स से मैं बंगाल सर्कल से बिलोंग करता हूं, लेट्स से मैं बंगाल सर्कल से बिलोंग करता हूं और मेरा स्टेट है सिक्किम, ठीक है। अब देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, पूरा समझ लीजिए बात को। लेट्स से मैं बंगाल सर्कल से बिलोंग करता हूं और मेरा स्टेट है सिक्किम। सो नाउ शायोन बिलोंग्स टू सिक्किम, हिज नेटिव प्लेस इज सिक्किम। ना सिक्किम में कितना सीट है भाई जनरल के लिए? सिर्फ 6 ही है, सिक्किम में सिर्फ 6 है। और मैं क्या करता हूँ, मैं वेस्ट बंगाल सर्कल, वेस्ट बंगाल स्टेट से फिलअप करता हूँ क्योंकि मेरे पास 228 सीट है, विच इज ग्रेटर ग्रेटर देन 6। तो मैं वेस्ट बंगाल से फिलअप किया अपना फॉर्म, तो मेरे को जो पोस्टिंग मिलने वाला है अगर मैं सिलेक्ट होऊंगा तो वो कहां पर होगा? वेस्ट बंगाल में ही होगा, राइट। नाउ दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट इंटर स्टेट ट्रांसफर, आई एम टॉकिंग अबाउट इंटर स्टेट ट्रांसफर। मैंने आपको इंटर सर्कल ट्रांसफर पहले बता दिया है, अभी इंटर स्टेट ट्रांसफर बता रहा हूं। तो मेरा पोस्टिंग क्या होगा? वेस्ट बंगाल में होगा, ठीक है, क्योंकि वेस्ट बंगाल में नेपाली आना चाहिए, सिक्किम में भी नेपाली आना चाहिए। तो मेरे को नेपाली है, मतलब मेरा नेटिव लैंग्वेज नेपाली है, ठीक है। तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं होगा वेस्ट बंगाल में सिलेक्शन लेने में, मतलब एलपीडी में कोई मेरे को दिक्कत नहीं होने वाला है। सो आई कैन सिंपली क्लियर एलपीडी हैंडसमली। नाउ वेस्ट बंगाल में मेरे को किसी भी ब्रांच में पोस्टिंग मिल गया। नाउ यू आर सेइंग दैट नो आई वांट टू गो बैक टू सिक्किम, आई वांट टू गो बैक टू सिक्किम विच इज इन द सेम सर्कल, विच इज इन द सेम सर्कल। सर्कल क्या है मेरा? बंगाल। तो आप बोल रहे हो मेरे को सेम सर्कल में रखो बट डिफरेंट स्टेट में पोस्टिंग कर दो, ये भी पॉसिबल नहीं है। पोस्टिंग इन अ डिफरेंट स्टेट, दैट इज व्हाट इज मेंट बाय इंटर स्टेट, इज आल्सो नॉट पॉसिबल। सो आप जिस स्टेट से या फिर जिस सर्कल से फिलअप करेंगे आपको उसी सेंटर और उसी सर्कल में पोस्टिंग दिया जाएगा। सो सर्कल एंड स्टेट is very very important for you guys, is very very important for you guys, is the most important. So aap dekh lijiyega ye dhyan se ki aap kaun sa state ya fir kaun sa circle se aap bhar rahe hain. To state transfer nahi hoga, circle transfer nahi hoga, that is something which is clearly mentioned in the SBI form notification. So this is the meaning of this bold line. Aapko samajh mein aaya hoga kafi acche se, मैं यही आशा करता हूं। अगर कोई भी दिक्कत है इस लाइन से और इस चीज से, आप नीचे कमेंट में अपना कमेंट डाल सकते हैं, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डाल दिए, मैं अपना रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। चलिए, तो वैकेंसीज के बारे में मैं कुछ ज्यादा बोलना नहीं चाहूंगा क्योंकि ये रेस्पेक्टिव स्टेट का वैकेंसीज है। आप जिस स्टेट में बिलोंग करते हैं, जिस स्टेट से फिलअप कर रहे हैं, आप प्लीज उसके मतलब अगेंस्ट में जाइए और वैकेंसीज अपना देख लीजिए कौन से कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। बट आई simply mention about the total number of vacancies that is going to be held in this year, or that has been reported by SBI. It is 8,593, which is 8,500 plus vacancies which has been posted by SBI this year. This is a huge, huge, huge vacancies for all of you guys. Now, this is the best opportunity. You grab it, you prepare for this accordingly, and you simply get the job. For most of you, aap log shayad कोई जॉब नहीं कर रहे होंगे। अगर आप नहीं कर रहे होंगे तो ये SBI क्लर्क और SBI PO आपका सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी है, सबसे बड़ा स्टेपिंग स्टोन है अपने करियर शुरू करने के लिए, ठीक है। दूसरा एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा कि जो EWS वाले कैंडिडेट से, EWS मतलब इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वाले कैंडिडेट से, उन लोग का क्या होता है फंडा EWS का, कि टोटल जो वैकेंसीज रहने वाले, टोटल जो वैकेंसीज रहने वाले
उसका 10% आपका EWS का वैकेंसी रिपोर्ट करेगा बैंक्स, हर एक बैंक मतलब हर एक IBPS और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बैंक्स, ठीक है, और नेशनलाइज्ड बैंक्स। सो अगर आपका टोटल देखिए यहाँ पर, अगर मैं गुजरात के बारे में बात करता हूँ तो टोटल मेरा 410 है, उसमें 10% क्या होता है 41, तो 41 EWS वैकेंसीज SBI ने रिपोर्ट किया। सिमिलरली 253 आंध्र प्रदेश में है, तो इसका 10% क्या है 25, तो 25 सीट EWS कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है। लेट्स से इधर क्या है 420 मध्य प्रदेश के लिए, तो 42 सीट EWS कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। तो ये जितना भी सीट रहने वाला है, अगर मेरे पास 8553 सीट है टोटल, तो लगभग 850 सीट, लगभग 850 सीट होगा EWS कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। ये आप थोड़ा देख लीजिएगा, जो भी EWS कैंडिडेट है, जो भी EWS भाई बंधु है मेरा, आप देख लीजिएगा। अच्छा नेक्स्ट चलते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज पढ़ेंगे हम लोग, डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ने की जरूरत नहीं है। आई विल ओनली कॉन्सेंट्रेट ऑन थिंग्स विच आर रियली इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइज टू नो, अदरवाइज आई एम नॉट गोइंग टू टच दैट टॉपिक। ओके क्या है और, ओके नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत भाई बंधु है मेरा जिसको जिसको कंफ्यूजन है कि मेरा क्या 40% ग्रेजुएशन में आया है, क्या मैं एलिजिबल हूँ, 49% आया है क्या मैं एलिजिबल हूँ, 59 आया है क्या मैं एलिजिबल हूँ या नहीं इस एग्जाम के लिए। सबके लिए, आप सबके लिए अगले 2 मिनट बहुत ही क्रूशल रहने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एज ऑन 31st August 2019, सो ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, इन एनी डिसिप्लिन, यू मे बी अ बीटेक ग्रेजुएट, यू मे बी अ बीबीए ग्रेजुएट, यू मे बी अ बीएससी सिंपल ग्रेजुएट, और यू मे बी बिलोंग फ्रॉम एनी ग्रेजुएशन, और यू मे हैव डन एनी ग्रेजुएशन इन द वर्ल्ड दैट इज एक्सेप्टेड फ्रॉम SBI. So there is no hard and fast rule that you have to do BTech only or you have to do BBA only to appear for examination like SBI clerk or SBI PO. ठीक है, तो कोई भी ग्रेजुएशन आप कर सकते हैं। और एक और चीज जो ध्यान रखना है कि those who are in the final year or semester of their graduation may also apply. मतलब जो जो भी अपना थर्ड ईयर में है या फिर जो भी फाइनल ईयर में है वो लोग भी ये एग्जाम को अप्लाई कर सकते हैं, प्रोवाइडेड दे कैन प्रोड्यूस प्रूफ ऑफ हैविंग पास्ड द ग्रेजुएशन एग्जामिनेशन ऑन और बिफोर 31st 8 2019, विच मींस दैट 31 8 2019 के पहले, मतलब 19 तक आपको एक प्रूफ देना है कि हाँ आप एग्जाम जो फाइनल एग्जाम है वो आप पास कर गए, राइट उसके हिसाब से आप लोग क्या कर सकते हैं, प्रोविजनल सर्टिफिकेट आता है या फिर प्रोविजनल रिजल्ट आता है वो भी आप SBI को पेश कर सकते हैं जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आपको DV में बुलाया जाएगा। तो तब तक आपको एक टाइम पीरियड मिलेगा कि आपका एग्जाम भी हो जाएगा और आप प्रोविजनल जो रिजल्ट है वो भी दे सकते हैं। अगर आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आउट होता है तब प्रोविजनल रिजल्ट भी दे सकते हैं बैंक्स को। So banks will accept the provisional result which is as a proof of your passing the graduation examination. ठीक है, काफी सिंपल सा है, बात को समझ लीजिएगा। अच्छा और एक चीज क्या है, age limit is very simple to understand, which is 20 years to 28 years, right? And you have a relaxation for different categories, वो आप देख लीजिएगा। अच्छा इधर और क्या है, इधर और तो खास कुछ है नहीं। अच्छा मैं सिलेक्शन प्रोसीड्यूर पे चले जाता हूँ। अब सिलेक्शन प्रोसीड्यूर पे क्या है एग्जैक्टली, एज यू नो देयर आर टू फेजेस, फेज 1 व्हिच इज योर प्रीलिम्स एंड फेज 2 व्हिच इज योर मेंस। नाउ प्रीलिम्स मतलब फेज 1 में क्या है आपका, सेम चीज है, इंग्लिश मैथ्स एंड रीजनिंग, 30 35 35, टोटल 100 क्वेश्चंस आउट ऑफ व्हिच यू हैव 100 मार्क्स एंड यू विल बी गिवन 1 आवर, टोटल 1 आवर, and you'll be having sectional time limits which is of 20 minutes each. This is something that you already know by this time. जो important चीज है
इस साल के लिए, वो आपको देखना पड़ेगा अभी। सो अगले एक दो मिनट ध्यान से सुनिएगा, हम लोग ये टोटल स्कीम जो पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन है वो अच्छे से समझ लेंगे एक बार। सो ईच टेस्ट विल हैव अ सेपरेट टाइमिंग, एज आई सेड देयर विल बी नेगेटिव मार्किंग ऑफ 1/4, नो मिनिमम, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स फॉर इंडिविजुअल सब्जेक्ट एज वेल एज फॉर एग्रीगेट एज प्रिस्क्राइब्ड। तो एसबीआई ने कोई सेक्शनल कट ऑफ प्रेस्क्राइब नहीं किया है, सो दैट कट ऑफ इज डिसाइडेड by the performance of the candidates on that day, on that very shift. So if you have multiple shifts, if the examination is going to be held in one or more shifts, then you will have the concept of normalization. You will have the concept of normalization. This will be taken into account while calculating your scores. ठीक है? अगर किसी भी shift में आपका paper tough आ जाता है और दूसरे shift में paper थोड़ा easy आ जाता है, तो जिसका एग्जाम टफ हुआ है उसका मार्क्स शायद अप हो जाए। दिस इज कॉल्ड अपस्केलिंग। सो दो तरीके के नॉर्मलाइजेशन होते हैं, एक होता है अपस्केलिंग और एक होता है डाउनस्केलिंग। डाउनस्केलिंग क्या है, लेट्स से आपका पेपर टफ आया किसी शिफ्ट में, लेट्स से आपका शिफ्ट है 1 और आपका फ्रेंड का शिफ्ट है 4, उसका एग्जाम काफी इजी आया, पेपर इजी आया, तो डाउन स्केलिंग मतलब लेट्स से ये टफ वाले बंदे को लेट्स से 100 में 43 मिला और इजी वाले बंदे को 100 में लेट्स से 51 मिला। तो ये जो इजी वाला बंदा है शिफ्ट 4 वाला, इसका नॉर्मलाइजेशन होके मार्क्स घट जाएगा, तो जिसको बोलते हैं डाउन स्केलिंग। अप स्केलिंग क्या होता है, दूसरे तरीके मतलब दो तरीके के नॉर्मलाइजेशन होते हैं, एक होता है अप स्केलिंग, दूसरा होता है डाउन स्केलिंग। सो आइदर दे विल फॉलो डाउन स्केलिंग अप्रोच और दे विल फॉलो अप स्केलिंग अप्रोच। So, downscaling मैंने बता दिया। upscaling में क्या होता है, टफ वाले बंदे का मार्क्स थोड़ा बढ़ के normalization से थोड़ा बढ़ जाएगा। normalization after calculation of normalization, वो टफ वाले बंदे के जिसका कम मार्क्स आया है उसका मार्क्स थोड़ा बढ़ जाएगा। कितना बढ़ेगा, that depends upon the normalization factor। ठीक है, so this is upscaling, जिसका बढ़ता है, और अगर वो लोग मार्क्स डाउन करता है तो वो downscaling होता है। तो इसी हिसाब से आपका कट ऑफ भी डिसाइड होगा। अगर अपस्केलिंग होता है तो कट ऑफ हाई रहने वाला है, अगर डाउनस्केलिंग रहता है तो कट ऑफ लो रहने वाला है। ठीक है, तो ये आप बहुत अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा। नॉर्मलाइजेशन के दोनों तरीके हैं, अपस्केलिंग डाउनस्केलिंग। अगर अपस्केलिंग होता है तो कट ऑफ थोड़ा बढ़ेगा, अगर डाउनस्केलिंग होता है तो कट ऑफ डिक्रीज हो जाएगा। ये काफी सिंपल सा चीज है। एंड देयर इज नो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स फॉर इंडिविजुअल सब्जेक्ट इन एसबीआई, अंडरस्टैंड दिस। नेक्स्ट, एडेक्वेट नंबर ऑफ candidates in each category has decided approximately 10 times the number of vacancies, okay, will be shortlisted for the mains from the list of the candidates arranged in descending order of the aggregate marks score, okay. So jitna bhi mera vacancies rehne wala hai, let's say mera 8500 vacancies rehne wala hai, aur agar let's say there are two phases, which is a mains examination and the prelims examination, so mainly we'll be having 85,000 people going for the mains. Prelims ka kuch bhi number ho, prelims ka xx kuch bhi number ho, this does not matter. Prelims mein kitna de rahe, aap sab log bahut hi matlab concerned rehte ki prelims se kitna aadmi prelims de raha hai, 10 lakh de raha hai ki 8 lakh de raha hai ki 5 lakh de raha hai ki 14 lakh de raha hai ki 15 lakh de raha hai, it is not a matter of concern ki kitna bande prelims ke liye exam register kiye hain. It is not required to understand. What is required to understand is mains में कितना आदमी जा रहे हैं। First जो screening हो रहा है वो उस screening में कितना आदमी छाट के आगे बढ़ रहे हैं। तो almost 85,000 people would be going into the mains, out of which 8,500 people would be getting selected for this highly coveted job. ठीक है, काफी आसान है, आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं आया होगा प्लीज कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए अपना राय। ओके, नाउ लेट अस गो एंड अंडरस्टैंड कि क्या है दूसरे पेज में। दूसरे पेज में क्या है आपका, फेज टू का स्कीम है। फेज टू में क्या है, वेरी सिंपल, योर जीके सेक्शन, व्हिच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द मोस्ट स्कोरिंग सेक्शन एज ऑफ नाउ।
ये बहुत बंदे इसको मिस कर जाते हैं, इसको समझते नहीं है, काफी बंदे सिर्फ इंग्लिश मैथ्स और रीजनिंग में लग जाते हैं, बट आई विल टेल यू समथिंग, दिस इज द गेम चेंजर सेक्शन, दिस इज योर मेक और ब्रेक सेक्शन, दिस इज योर मेक और ब्रेक सेक्शन। अगर आपको जॉब चाहिए होगा SBI में, तो जनरल अवेयरनेस एंड द फाइनेंशियल अवेयरनेस सेक्शन विल रियली बूस्ट योर स्कोर, ट्रस्ट मी दिस इज गोइंग टू हैपन। और जो मिस कर रहे हैं इस सेक्शन को, जो नहीं पढ़ रहे जीके को, जो लाइटली ले रहे जीके को, आपको तो भगवान ही बचा सके फिर। अच्छा, तो जीके सेक्शन यू हैव 50 क्वेश्चंस, 50 मार्क्स, 35 मिनट्स, व्हिच इज मोर देन एनफ। जनरल इंग्लिश यू हैव 40 क्वेश्चंस, 40 मार्क्स, 35 मिनट्स। क्वांट्स यू हैव 50 50 45। फॉर रीजनिंग यू हैव 50 60 45, राइट? सो व्हिच मींस दैट इन रीजनिंग सेक्शन you have something called differential marking, you have something called differential marking. Differential marking matlab ye hota hai ki kuch question 1 mark ka hone wala hai ya fir kuch question 2 mark ka hone wala hai. So since you have 50 questions and you have 60 marks, which means that some questions would be a 1 mark question and the other questions would be 2 mark questions, theek hai? So this is the concept of differential marking. So total you'll be having 190 questions and you'll be given 200 marks and you'll be given 160 minutes to solve the same, ठीक है? दो घंटे 40 मिनट्स, ये हो गया आपका पैटर्न ऑफ द पेपर। नाउ मेंस में क्या है फंडा है, मेंस में भी आपका कोई सेक्शनल टाइम लिमिट मतलब जो दिया हुआ है उससे आपको फॉलो करना है, उसी को आपको फॉलो करना है सेक्शनल टाइम लिमिट, बट द ऑर्डर ऑफ द सेक्शन इज नॉट येट डिफाइंड। आई थिंक दे हैव नॉट मेंशन द ऑर्डर ऑफ द क्वेश्चन, कि आप जीके पहले आएगा, उसके बाद जनरल इंग्लिश आएगा, उसके बाद क्वांट आएगा, ये आपको अभी बताया नहीं गया है शायद। तो आप इस हिसाब से चलिए कि कोई भी सेक्शन ऑर्डर में आ सकता है और आप उसी हिसाब से प्रिपेयर करिए। नेक्स्ट क्या है, 1/4 ऑफ द मार्क वुड बी डिडक्टेड, क्वाइट ऑब्वियस। ओके, टेस्ट ऑफ स्पेसिफाइड ऑप्टेड लैंग्वेज, दोज हु क्वालिफाई फॉर सिलेक्शन प्रोसीड्यूर 10th एंड प्रोड्यूस 10th एंड 12th मार्कशीट decided studied for the specified opted local language will not be subject to any language test in case of others. Okay, so agar kisi ne apna 10th or 12th mein native language aur jo language specify kiya gaya tha upar vacancies jahan par vacancies ka table diya hua hai us language pe aur us language ka exam agar 10th or 12th mein diya hai uska LPT nahi chahiye hoga, उसका एलपीटी नहीं चाहिए होगा और नहीं लिया जाएगा। सो इन केस ऑफ अदर्स क्वालिफाइड फॉर सिलेक्शन स्पेसिफाइड ऑप्टेड लैंग्वेज टेस्ट विल बी कंडक्टेड आफ्टर प्रोविजनल सिलेक्शन बट बिफोर ज्वाइनिंग। तो मतलब आपका सिलेक्शन और ज्वाइनिंग के बीच में कुछ महीने का गैप रहता है, जैसे 2-3 महीने का गैप रहता है, तो इस 2-3 महीने का गैप में आपका एलपीटी होगा किसके लिए, जिसका नेटिव लैंग्वेज में प्रोफिशिएंसी नहीं है। Let's say I'm a Bengali guy. So if I'm a Bengali guy and I'm filling up the form from Maharashtra, which means that I must be knowing Marathi. Now they give 2-3 months of time to learn Marathi if you do not know it. So in this selection to joining ka period, 2-3 mahine ka jo period rehta hai, usme aap Marathi sikhte hai ya fir koi bhi language aap sikh sakte hai agar aapko nahi pata hai acche se, theek hai? But agar aapko nahi pata hai, मतलब एकदम नहीं पता है, 100% जीरो है आपको उस लैंग्वेज में, उस नेटिव लैंग्वेज पे, उस स्टेट लैंग्वेज पे, मैं बोलूंगा आप कृपया करके उस स्टेट से मत भरिए प्लीज। आप ऐसे स्टेट पे भरिए जिसमें आपका नेटिव लैंग्वेज है, जैसे कि अगर मैं भरना चाहता हूँ तो मैं वेस्ट बंगाल से भरूंगा क्योंकि मेरे को बंगाली आता है। और अगर आप मतलब दूसरे स्टेट से भर सकते हैं तो आपको देख लेना पड़ेगा कि आप दूसरे स्टेट का लैंग्वेज आपको पता है या नहीं। अगर आपको नहीं पता है, अगर जैसे आपको 60-70% पता है, अब बाकी 30-20% आप उस 2-3 महीने में सीख सकते हैं। सो दिस इन रिगार्ड टू दिस एलपीटी, इट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू गाइस टू अंडरस्टैंड द लैंग्वेज बिकॉज यू विल बी वर्किंग इन द स्टेट एंड यू हैव टू इंटरैक्ट टू द कस्टमर्स बिकॉज यू विल बी हैविंग कस्टमर डीलिंग्स। सो यू हैव टू इंटरैक्ट विद द कस्टमर्स इन द नेटिव लैंग्वेज ओनली। सो इसी कारण आपको ये एलपीटी टेस्ट देना पड़ रहा है, बाकी और कुछ कारण नहीं है, ठीक है? नाउ लेट अस मूव टू द next thing. Now the marks obtained in preliminary will not be counted for selection, only the aggregate marks for phase 2 will be counted. So mains preparation
काफी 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 इंपॉर्टेंट है आपका सिलेक्शन के लिए, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, वेटलिस्ट ऑफ अप टू 50% ऑफ द वैकेंसीज विल बी मेंटेन्ड, मतलब कोई भी जस्ट जस्ट कैटेगरी में जितना वैकेंसी है उसका 50% वैकेंसीज आपका वेटलिस्ट के लिए जारी किया रहेगा, मतलब साइड में किया रहेगा। सो वेटलिस्ट अगली बार आएगा, अगले साल आएगा। नेक्स्ट, प्री एग्जामिनेशन इन द मंथ ऑफ जून, दैट इज ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड, नो चेंज फॉर सेंटर, वेरी ऑब्वियस। पे स्केल, अच्छा पे स्केल क्या है आपका, अगर आप ज्वाइन करते हैं एज ए एक्सबीए क्लर्क, आपका पे स्केल रहेगा, द बेसिक पे वुड बी 11,765, ठीक है। ये आप SBI क्लर्क में ज्वाइन करें या फिर IBPS क्लर्क में ज्वाइन करें, आपका बेसिक पे सेम रहने वाला है 11,765 अगर आप ज्वाइन करते हैं। नाउ देयर आर टू मोर इंक्रीमेंट्स व्हिच इज गिवन इन द नेम ऑफ ग्रेजुएशन इंक्रीमेंट, इन द नेम ऑफ ग्रेजुएशन इंक्रीमेंट। अगर आप ग्रेजुएट बंदे हैं, व्हिच इज ऑब्वियसली बिकॉज यू कैनॉट विदाउट अ ग्रेजुएट यू कैनॉट सिट फॉर दिस एग्जामिनेशन, सो इफ यू आर अ ग्रेजुएट नाउ यू गेट two additional increments right at the beginning, which means that you get 655 into 2, 1300, 1310, so matlab isme 1310 add ho jayega aapka basic pay mein, so aapka ye rehne wala hai 4 3 10 aur 1, so 1375 is your basic pay when you join this bank, this is basic pay 13,075 आपका बेसिक पे रहने वाला है आप अगर आप इस एग्जाम को क्रैक कर लेते हैं। मोस्ट प्राइवेट एग्जाम्स मतलब मोस्ट प्राइवेट जॉब में आपका बेसिक पे 7,000 से ज्यादा उठता नहीं है मोस्ट प्राइवेट जॉब पे, क्योंकि मैंने प्राइवेट जॉब किया है और मैंने इस इंडस्ट्री को अच्छी तरीके से जांचा है, मापा है, तो मेरे को पता है क्या बेसिक पे रहता है प्राइवेट जॉब में भी। So, most of the private jobs do not have a basic pay of more than 8,000-9,000. Now, here you have a basic pay of 13,075 rupees right at the beginning when you join the bank. Now, इसके बाद आपका DA है, इसके बाद आपका HRA है, इसके बाद आपका special alliance है, CT compensatory alliance होगा. Now, these things we'll discuss it later on. So, when you join the bank, understand the basic pay is going to be 13,075. Now for the salary part, I have a very special thing saved for you. I will discuss it later on. As you can see, one of my student was a 2017 joinee, and he has given me his pay slip when he joined the bank, and I will explain this pay slip. I'll show you the entire pay slip, and I'll let you know ki kya hai, kaisa hai. Okay, emoluments kya hai? So for metro cities like Mumbai, the emoluments will be somewhere around 25,000 inclusive of DA and other alliances at the current rate, and two additional increments for newly recruited graduate associates, as I already told you. So the total salary would be somewhere around 25,000 including your alliances and DA. Okay? So alliances may vary depending on the place of posting. So three tarike ke posting hota hai. Ek hota hai aapka rural, dusra hota hai aapka urban, और तीसरा होता है आपका मेट्रो, ठीक है। सो रूरल और एक चीज होता है सेमी अर्बन। सो रूरल और सेमी अर्बन का सेम टाइप ऑफ सैलरी रहता है, अर्बन का थोड़ा और बढ़ेगा आपका सैलरी, और मेट्रो में आपको देखें 25,000 इज द मैक्सिमम सैलरी दैट यू कैन ड्रॉ इन अ मेट्रो सिटी। तो इसका ज्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला है, कुछ 100-200 का ही डिफरेंस होने वाला है। अर्बन से शायद ये 24,500 होगा और रूरल में शायद ये 24,000 होने वाला है। तो दिस इज द रेंज दैट यू विल बी गेटिंग इंक्लूडिंग योर अलायंसेस एंड एवरीथिंग, इंक्लूडिंग योर अलायंसेस यू विल गेटिंग, यू विल बी गेटिंग समवेयर अराउंड 24,000 to 25,000 इन हैंड। दिस इज इन हैंड, नॉट अ क्रॉस सैलरी, दिस इज अ नेट सैलरी और द इन हैंड सैलरी दैट यू कैन एक्सपेक्ट, ठीक है। ओके, let us move to the next thing, which is the probation period. The probation period is normally 6 months, or aapka 6 months mein aapka confirmation aa jayega, theek hai, after 6 months if you join in the month of let's say SBI ka joining agar aapka December usse pehle hota hai to aap lagbhag matlab soch sakte hain ki may june tak aapka confirmation aane wala hai SBI mein, aur wo kafi fast hone wala hai. To
Next, we will understand the fee structure for applying the forms. It is 750 for the general and 125 for the SCST. ठीक है? Pre-examination training. This is for the reservation candidates. Payment mode is online only. Great. If you have any queries regarding SBI or the if you want to clear your doubt with some application related form or some technical issues with the form, you can simply contact them in this help desk number. ठीक है, so ये आपका हो गया, payment भी हो गया. इसके बाद आपका photo signature, everything is there, mains examination. Okay, from the first week of June onwards. So the candidate can download their call letter and acquaint your booklet by entering the registration number and password from the bank's website from first week of June. So tentatively first week of June से आप अपना call letter download कर सकते हैं. तो लगभग मैं ये speculate कर सकता हूँ कि exam शायद third week या fourth week पे हो जाए. So if the let me try to backtrack SBI. So अगर August 10 में आपका let's say August 10 मतलब August second week पे, so August second week पे अगर आपका exam होता है, तो उससे पहले दो हफ्ते पहले आपका prelims का result आ जाएगा. दो हफ्ते पहले prelims का result आ जाएगा, तो पकड़ लेते हैं कि July end में, July fourth week में आपका prelims का result आने वाला है, और शायद उससे दो हफ्ते पहले आपका prelims का exam या फिर दो चार हफ्ते prelims का exam होने वाला है, दो से चार हफ्ते आपका prelims का मतलब एक महीना लगभग रहता है, so normally एक महीना रहता है, तो prelims का exam शायद मैं पकड़ लेता हूँ June end या फिर third और fourth week of June पे आपका exam शायद होने वाला है. This is just a speculation. Don't blame me if the exam is not in the month of June 3rd or 4th week. So this is just a speculation which I'm making. Nothing else. Okay. So let us move to the next part. Next important part is I think we are done. Okay, so we are done with the entire part. An extra 2, 3, 4 ye aapka examination ke related hai, photographs scanned, everything is related over here. Okay, so ye aapka pura detail notification jitna aapko janna tha, jitna zaruri hai aapko janne ke liye is exam ke bare mein, ab maine aapko sab kuch bata diya. Mark my word, try to fill up the form by 15th April so that you are up for your preparation, so that you can start your preparation right away. I hope you have already started with your preparation, but try to fill up the form by 15th April. Those who are also applying for SBI PO, try to fill up the form as soon as possible, because the last date is nearing very fast. So it's almost 22nd of April. So try to fill up the form as soon as possible so that we can start with the preparation full-fledgedly. Achha. Ab jo main aapko batane wala hu, wo kafi kafi important hai aur kafi motivating hoga aapke liye. It's preparation, it's exam ko clear karne ke liye. So we at Edunear have been teaching for about 3-4 years right now, and I myself is a manager in one of the nationalist banks in India. So I understand exactly what is required to crack this examination. I exactly know what it takes to crack this examination because I have already done this couple of times right now. And one of my students who has been selected in Syndicate Bank has given me this payslip, has given me this payslip to help students understand the entire pay structure in exact detail. So this pay structure is of the month of October 17. So he has joined IBPS, he has cleared IBPS 2016, and he has got a joining in the month of September, and this is the salary slip of that guy, which is of the month of October 17. So I'll be discussing the entire salary structure and whatever you're getting, what are the components that you may be receiving, what are the deductions from your salary, and what is the gross and net pay eventually. You will see this exactly first time on YouTube. We at Edunear are coming out with an official payslip of a clerk. Let's go ahead. So as I said, this guy, this student of mine, got selected in Syndicate Bank, and the payslip is for the month of October. As you can see, he's a clerk out here, and he works under Kolkata Zedo.
So he's currently posted in Kolkata. He has filled the form from West Bengal and he has been posted in Calcutta. Designation is clerk, as I already said you. Now I'll try to discuss the important points. The leaves one are not that important. You get casual leave, you get sick leave, you get unavailed casual leave. Now, throughout the year, if you get almost around 12 casual leaves in the entire year. So you get 12 casual leaves in the entire year, 12 CL. And if you do not use, let's say you use 8 casual leaves and you do not use the rest 4 casual leaves. So these 4 casual leaves for the next year becomes UCL, which is the unavailed casual leave. So it's not that if you do not take these entire 12 casual leaves, your leaves would be exhausted or leaves would be lapsed. No, it's not like that. If you do not take any casual leave or do not take any leave, the remaining leaves will be converted into UCL, which is unavailed casual leave. So you have an LFC term, which is a block of either 2 years or 4 years, in depending upon the bank to bank. And the pension type is NPS, which is a national pension scheme. This is something that you must know after you join the bank, right? Not right now. So national pension scheme. Okay. Okay. Next, this is the most important part that most of you are anxious about, that most of you are curious about, that most of you have been asking me, what is the pay structure, sir? So this is it for you guys. This is it. This salary structure has been defined for all of you officially by Edunier on 13th April 2019. So let us try to understand ki iska salary kitna hoga ya fir aapka salary kitna hoga aap jab join karenge bank ko. So basic pay, as I said, would be 13,075 rupees. Now DNS Alliance, now this DNS Alliance depends upon the CPI, which is a consumer price index. Now that is released after every 3 months. So it is released after every 3 months. It is released after every 3 months. So it changes after every 3 months. So depending upon your CPI figure. So now ye 3 months kaise hota hai? Feb to April, ek 3 mahine ka gap hota hai. Matlab Feb, March, April. May se July aapka ek gap hota hai. August se October ka ek gap hota hai. नवंबर से आपका जनवरी एक गैप होता है और फिर फरवरी और अप्रैल. सो आपका साल में 4 बार सीपीआई का इंडेक्स फिगर आता है, सीपीआई फिगर आता है और उसी हिसाब से आपका डीए फिगर और जो डीए परसेंटेज है वो सीपीआई के ऊपर बेस्ड होता है. तो अगर सीपीआई का वैल्यू ज्यादा होता है तो डीए का परसेंटेज ज्यादा मिलता है. तो मतलब मैं समझ लेता हूँ, मतलब थोड़ा और अच्छे से जानने के लिए लेट्स से मैं पकड़ लेता हूँ कि जनवरी में आपका सीपीआई का फिगर 307 है, एवरेज एवरेज लेट्स से 307 है जनवरी में. दिसंबर में लेट्स से 308 है और नवंबर में लेट्स से 306 है. ठीक है, सो ये आपका सीपीआई फिगर्स है. सो ये आपका सीपीआई फिगर्स है. मैं उतना डिटेल में नहीं जा रहा हूँ कैसे ये कैलकुलेट करते हैं क्योंकि इस सेशन में हम लोग का एजेंडा थोड़ा डिफरेंट है. सीपीआई के लिए और आपका डीए परसेंटेज के लिए मैं एक दूसरा अलग सा वीडियो बना लूंगा आपके अच्छे अंडरस्टैंडिंग के लिए. तो अगर सीपीआई फिगर मेरा नवंबर में 306 है, दिसंबर में 308 है और जनवरी में 307 है तो एवरेज इन 3 महीने का मेरा कितना हुआ, 307. ठीक है, एवरेज मेरा इस 3 महीने का 307 हुआ. ठीक है, नाउ द सीपीआई फिगर्स फॉर अक्टूबर, सितंबर एंड अगस्त, लेट्स से 305, 303 और लेट्स से 301. तो इन 3 महीने का एवरेज क्या हुआ आपका, 303, राइट? सो इन तीनों का जो एवरेज है, इन तीनों का जो सीपीआई है, एवरेज सीपीआई एंड इन तीनों का जो एवरेज सीपीआई है उसको घटा के मेरा 4% और या फिर 4 स्लैब्स बढ़ेगा. 307 माइनस 303 विच इज 4. सो 4 स्लैब्स आपका बढ़ेगा. अगर लेट्स से आपका परसेंटेज है लेट्स से 56% डीए अभी करंट चल रहा है तो फिर आपका फेब्रुअरी टू अप्रैल का डीए 56+3% विच इज 59% हो जाएगा. तो अगर जितना आपका सीपीए बढ़ेगा उतना आपका डीए परसेंटेज बढ़ेगा, राइट? सो दिस इज मोटा मोटी दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट सीपीआई एंड डीए परसेंटेज. सो डीए परसेंटेज इज क्लोजली रिलेटेड टू योर सीपीआई फिगर्स. ठीक है,
उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना लूंगा, अगर आपको चाहिए होगा तो कमेंट बॉक्स में आपको आप अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। अगर आपको चाहिए सीपीए और डीए परसेंटेज का क्या रिलेशन है, आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, मैं अपना एक अलग सा वीडियो बना लूंगा आपके लिए। अच्छा, तो October, this salary is for the month of October 2017, as I already said you. And the D at that point of time was somewhere around 47.8%. Abhi jo DA hai, jaise ki aapka February to April ka jo DA hai, wo abhi shayad 61.4 aisa kuch chal raha hai. So just check it. So it is around 61%. Now, at that point, it was around 47%. So almost you have a 14% increase in DA. Right, which is very, very important. 14% on 13,075 is a huge amount that you can see. So, DNS Alliance, if you calculate it, 6,249 is somewhere around 47% out here. Okay, uske baad aapko house rent alliance milega. House rent alliance depends upon three kinds of cities, which is your rural, urban, and the metro. Okay, rural mein thoda kam hoga, urban mein thoda zyada hoga, metro mein usse bhi zyada hoga. उसके बाद आपको ट्रांसपोर्ट अलायंस दिया जाता है 425, विच इज फिक्स, और आपको स्पेशल अलायंस भी दिया जाता है 1497. सो वी हैव 14,097. लेट्स से यू कैन अंडरस्टैंड, लाइक यू कैन टेक 1500 एज योर स्पेशल अलायंस. ठीक है, नाउ डिडक्शन क्या होता है? ये तो हो गया मेरा क्रेडिट पार्ट. मतलब अगर आप देखते हैं तो आपका ग्रॉस सैलरी होगा 22,228.17. ठीक है, नाउ आपका एनपीएस कंट्रीब्यूशन डिडक्शन में आता है, आपका प्रोफेशनल टैक्स डिडक्शन में आता है, और डीआरएफ डिडक्शन भी आपका डिडक्शन पे आता है. डीआरएफ डिडक्शन क्या है? डिजीज रिलीफ फंड. मतलब जो जो एम्प्लॉइज और स्टाफ है जिसका देहांत हो जाता है बैंक में काम करते करते, या फिर देहांत हो जाए कुछ भी कारण पे और वो हम लोग का स्टाफ है, सिंडिकेट बैंक का स्टाफ है, तो आपका कुछ अमाउंट डिडक्ट होता है जो लगभग ऑलमोस्ट अराउंड 30-32 रुपीज होता है पर स्टाफ. तो आप उसी हिसाब से देख सकते हैं कि 48 रुपए उस मेरा स्टूडेंट का उसका सैलरी का 48 रुपए डिडक्ट हुआ है. उसके बाद प्रोफेशनल टैक्स जो है वो 200 रुपए डिडक्ट हुआ है, और उसके बाद एनपीएस कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो है ऑलमोस्ट 1932 रुपए डिडक्ट हुआ है. सो एनपीएस कॉन्ट्रीब्यूशन इज नॉर्मली योर 10% ऑफ योर कॉन्ट्रीब्यूशन विच इज योर एनपीएस. Right, so this is mota moti your deductions, which is around 2180 rupees. And agar aap is 2180 rupees ko 22,228 se deduct karenge, so you'll get a salary of somewhere around 20,047 rupees and 68 paise. Right, so agar aap abhi join karte hain, abhi matlab let's say you join IBPS, for all those candidates who join IBPS, let's say in the quarter May to July. So likely the DA is going to be increased by somewhere around 3%. Right now it is 61%. So you can expect somewhere around 64% to 65% as your DA when you join the bank. So again, you're getting a huge increment in your salary. So right now you can expect your net salary, since this is the month of October 2017. Right now the salary is increased very much. So if that guy has received a salary of 20,000 in October 17, where the DA was 47%, right now you can get a almost 18% increase in your DA. So you can expect your salary somewhere around 21,900 or something close to 22,000 should be your salary, right? And what else do you get? You get allowances. You get allowances. Now this figure is without the allowance, with is excluding the allowances. As you can see, there is no other allowance which is given out here apart from these. What are the allowances that you get? I'll write it clearly. Aapko milega external allowance or other allowances. Kya head mein aayega? Aapko milega petrol. Normally ye 8 se 10 liter hota hai, depending upon banks. उसके बाद आपको मिलेगा न्यूज़पेपर अलायंस, उसके बाद आपको मिलेगा लंच एक्सपेंसेस, उसके बाद आपको मिलेगा टेलीफोन एक्सपेंसेस. तो नॉर्मली आपको ये 4 एक्सपेंसेस मिलेगा, और लगभग ये आपका 1000 रुपए हो सकता है. ठीक है, इसके बाद आपको मिलेगा टेलर अलायंस,
टेलर अलायंस मतलब अगर आप SWO होते हैं, विच इज सिंगल विंडो ऑपरेटर होते हैं, तो आपको लगभग 1800 से 2000 तक आपका टेलर अलायंस हो सकता है. तो लगभग आपको 3000 और मिलने वाला है अलायंस के थ्रू, और ये आपको टोटल सैलरी होने वाला है 23,000. उस बंदे का सैलरी था 23,000 जब वो ज्वाइन किया था IBPS सिंडिकेट बैंक 2017 में अक्टूबर को. सो राइट नाउ यू कैन एक्सपेक्ट योर सैलरी टू बी समवेयर अराउंड 25,000 राइट नाउ. ठीक है, नाउ दिस इज एग्जैक्टली द सैलरी दैट यू गेट इन SBI JA. सो देयर इज हार्डली एनी डिफरेंस बिटवीन द सैलरी ऑफ SBI जूनियर एसोसिएट एंड IBPS क्लर्क. सो इट्स मोर और लेस द सेम. सो SBI ज्यादा से ज्यादा 1,000-1,500 का डिफरेंस होने वाला है, उससे ज्यादा कुछ नहीं डिफरेंस होने वाला है. इट इज एग्जैक्टली द सेम. सो दोज हु आर प्लानिंग, दोज हु हैव ऑलरेडी गॉट IBPS क्लर्क. And some students are asking me, sir, क्या मैं SBI JEE का फॉर्म भरूं, क्योंकि SBI एक ब्रांड है अच्छा खासा. सो आई विल सजेस्ट देम कि प्लीज डू नॉट गो फॉर द ब्रांड. योर सैलरी रिमेन्स द सेम, योर प्रमोशन स्केल विल ऑलमोस्ट बी द सेम इन SBI. डू नॉट लूज योर सीनियोरिटी, बिकॉज इफ यू लूज सीनियोरिटी, लेट्स से यू विल बी लूजिंग ऑलमोस्ट अराउंड 6 months और 1 year ऑफ योर सीनियोरिटी, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. क्योंकि अगर आप एक हाई स्केल में पहुंच जाते हो तब आपका सीनियोरिटी कैलकुलेट होने वाला है. तो आप प्लीज अपना सीनियरिटी लूज मत कीजिए, और आप SBI JEE के लिए प्रिपेयर मत कीजिए, आप SBI PO के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं. दोज हैव ऑलरेडी बीन सिलेक्टेड IBPS क्लर्क, प्लीज प्रिपेयर फॉर SBI PO और PO examinations. डू नॉट गो फॉर क्लर्क लेवल examinations एनी फर्दर. इट्स डन एंड डस्टेड फॉर यू राइट नाउ. सो फॉर SBI जूनियर एसोसिएट यू गेट अ सैलरी ऑफ समवेयर अराउंड 25,000 इन अ मेट्रो सिटी. Right, so this is something that you can expect, and this is the in detailed explanation of a salary officially on YouTube for the first time. Thank you guys. I hope you have learned a lot from this session, and I really expect all of you to attend my class, to attend my sessions, which has already been started. So SBI PO course is going to be conducted from 20th April onwards, 20th April onwards. So class is starting from 20th April. The registration will be given in the description box below. You'll also be getting the link to your Facebook group where we post questions, we post events, we post quizzes, which is important for your preparation. And I will give every other details that is required to crack this examination. Thank you guys. I hope to see you in class. Goodbye. Take care.